الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ ہم لوگ بہت ہی اہم کتاب کا درس پڑھ رہے ہیں سن رہے ہیں جس میں اس بات کا ذکر ہے کہ بہت ساری چیزیں جن کو لوگوں نے بنا لیا ہے اور دعویٰ بھی کرتے ہیں کہ ہم بالکل صحیح دین پر چل رہے ہیں ہم بالکل سلفی ہیں حالانکہ سلفیت کا اور صحیح دین کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے انہی باتوں میں سے بہت ساری باتوں کا ذکر ہم نے سنا کل ایک گیارہویں بات بھی ہمارے ساتھ تھی لیس من منہج السلف الدخول فی الکلام والجدال والمناظرات بل یستفرغون اسعہم فی التفقہ فی الکتاب والسنہ منہج سلف گزشتہ اچھے لوگوں کا یہ طریقہ نہیں ہے کہ ہمیشہ لوگوں سے مسئلے مسائل میں جھگڑتے رہیں اور ہمیشہ اس کوشش میں رہیں کہ لوگوں کو نیچا دکھائیں ہم صحیح ہماری بات صحیح بلکہ ہم لوگ علم حاصل کریں اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو جزائے خیر دے جن کے پاس اللہ تعالیٰ نے علم حاصل کرنے کی یہ تڑپ رکھی ہے اللہ تعالیٰ سب کے اس شوق اور جذبے کو اور بڑھائے تو جتنا ہم علم حاصل کریں گے اپنی فکر کریں گے اور لوگوں سے لڑائی جھگڑا ہمارا کیا ہوگا کم ہوگا اس کے دخول فی جدال مع اہل الباطل فإن المسلم لا يعرض دينه للأهواء منہج سلف کا یہ طریقہ بھی نہیں ہے کہ اپنے اہل باطل جو لوگ باطل پرست ہیں باطل کے لوگ ہیں ان سے ہمیشہ جھگڑا کرنا یعنی علم نہیں ہے ہمارے پاس لیکن دوسروں سے مباحثہ جدال ہیں جس کی وجہ سے نقصان یہ ہوتا ہے کہ ہم دین میں ان سے بحث کرنے سے ہار جاتے ہیں اور وہ جیت جاتے ہیں سامنے والا یہ سمجھتا ہے کہ میں کامیاب ہو گیا یہ لوگ ہار گئے پختے نہ ہو جائیں تب تک کسی سے کیا نہیں کریں توصیف بھائی کیا نہیں کریں بحث و مباحثہ نہیں کریں جب تک آپ پختے نہ ہو جائیں علم میں کسی سے بحث و مباحثہ نہ کریں اسی طرح ایک اور چیز ہمارے ساتھ کل کے درس میں تھی کہ قرآن میں دو طرح کی آیتیں ہیں کچھ آیتیں محکم ہیں اور ان پر عمل کیا جاتا ہے کچھ آیتیں متشابہات ہیں جن کی تفسیر علماء کرام نے کئی طور سے مراد لی ہے تو ہم محکم آیتوں سے استدلال کریں گے متشابہات سے استدلال ہم نہیں کریں گے
और कुरान की हर आयत से इस्तेदलाल करना ये सलफ़ का मनहज नहीं है। तो सलफ़ उनका मनहज ये है कि कुरान की जो साफ शफाफ और समझ में आने वाली आयतें हैं, महकम आयतें हैं, उनसे आदमी इस्तेदलाल करेंगे। उसके बाद जहाँ से हमें आज पढ़ना है, मुफस्सल क्या है? मुफस्सल, आप मुफस्सल के माने हैं कि तफसील, तफसील, तफसील के माने हैं मुजमल की बुनियाद पर फैसला करना और तफसील व बयान को नज़रअंदाज कर देना। यानी कुरान में एक जगह आयत मुजमल आती है, दूसरी जगह उसकी तफसील बयान की जाती है। आप कुरान की आयतें पढ़ते हैं तो एक मौजू पर, एक बात पर जितनी आयतें आती हैं वो सारी आयतों को पढ़ें, तभी आपको बात समझ में आएगी। बाज़ आयतें आप ले लें, बाज़ आयतें छोड़ दें, तब आपकी समझ में नहीं आएगा। तो मुफस्सल के माने हैं तफसील से बयान की हुई, बाज़ जगह तफसील से कुरान की आयतें बयान होता है, चीज़ बयान होती है, एक जगह मुख्तसर बयान किया और दूसरी जगह उसकी तफसील बयान कर दी। और इसी तरह मुबैन, मुबैन इसका माना भी है बयान करना। कुरान की बाज़ आयतों में बाज़ चीज़ें क्या हैं? तफसील से बयान हुई हैं। वज़ू का ज़िक्र आया, फ़ग़सिलू वुजूहकुम व अयदीयकुम इलल मराफ़िक़, यानी कैसे वज़ू करना, अल्लाह ताला ने पूरी तफसील समझा दी। जायदाद कैसे बांटना, पूरा एक सफ़ा अल्लाह ताला ने समझा दिया। कुरान में जो डिटेल आयतें हैं उसे पढ़कर आप इस्तेदलाल करें। मुजमल जो शॉर्ट में हैं, जो तफसील से बयान नहीं हैं, तो मुजमल की बुनियाद पर अगर आप फैसला करते हैं, तफसील को छोड़ देते हैं, तो ये सलफ़ का मनहज नहीं है। समझे आप? मुजमल क्या है, मुफस्सल तफसील क्या है। तो कुरान में बाज़ आयतें तफसील से बयान हुई हैं, बाज़ आयतें मुजमल हैं। जो जहाँ तफसील से बयान हुई हैं उससे आप इस्तदलाल करें और मुजमल को देखें कि इसकी सपोर्ट में और बहुत सारी आयतें हैं। तो कुरान में एक मौजू पर, एक टॉपिक पर, जैसे शराब है, शराब हराम है, कितने आयतें हैं? जब हराम शराब की हुरमत की इब्तिदा हुई तब कौन सी आयत नाजिल हुई, फिर कौन सी आयत नाजिल हुई, बतदरीज शराब की हुरमत नाजिल हुई, सारी आयतों पर आपकी नज़र हो, सारी। जैसे इसी तरह इस्लाम की जो भी चीज़ें हैं, जो भी अहकाम व फरामीन हैं, सारी बातों का आप इस्तिक्सा करें। इसी तरह एक और चीज़ जिसमें कहते हैं लैस मिन मनहज सलफ الاهتمام بالاحاديث المرفوعه دون الاثار الموقوفه। हदीस जिससे हम इस्तदलाल करते हैं, कोई भी बात आपको बोलना है, सीने पर हाथ बांधना है, रफ़ुल यदैन करना है, मगरिब की अजान के बाद सुन्नत पढ़ना है, हम लोग क्या बोलते हैं इस मामले में? सही हदीस है क्या? नहीं। कोई भी काम करना है हम लोग क्या बोलते हैं? सही हदीस, उसे बोलते हैं हदीस मरफू, यानी जिस जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक वो हदीथ पहुंचती है, ठीक है, उससे हम लोग इस्तदलाल करते हैं। लेकिन मौकूफ़ आसार जो हैं उसके अलावा सहाबा की बाज़ बातें हैं, उन बातों पर भी आप क्या करें, उन बातों पर भी अमल करें। अगर हदीस उसकी तायद करती है, अगर हदीस की मुखालफत में वो जाती हैं तो बात वैसी नहीं है। लेकिन जैसे बाज़ सहाबा ने जो बातें कही हैं और हदीस की तायद, हदीस उनकी तायद करती है, तो उसको भी हम लेंगे। इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि खैरुल कुरूनी करनी, सबसे बेहतरीन ज़माना मेरा है, उसके बाद आने वाला ज़माना, उसके बाद आना सहाबा, ताबेईन, तबे ताबेईन, बस। तो जहाँ हदीस को लेते हैं, सहाबी की बात भी अगर हदीस के मुआफ़ आती है और हदीस के मुखालफत में नहीं जाती, हदीस की तफसील में आती है, तो उसे आप क्या करेंगे? मानेंगे। इसी तरह एक और चीज़ जिसके बारे में कहते हैं, अभी कौन सा महीना चल रहा है?
ज़िलहिज्जा का महीना चल रहा, उसके बाद कौन सा आता है? मुहर्रम। मुहर्रम जब आता है तो लोगों की ज़बानें लंबी हो जाती। क्या शोएब साहब, हमारी ज़बान कितनी है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, हसाइद अलसिनतिहिम, बहुत सारे लोग हैं जो ज़बानों की वजह से जहन्नम में डाले जाएंगे। तो लोग सहाबा पर तान व तशनीअ करने लगते हैं, सहाबा की गीबतें, सहाबा के ख़िलाफ़ बातें करने लगते हैं मुहर्रम के महीने में। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, अस्सहाबतु कुल्लुहुम अदूल, सहाबा सारे के सारे क्या हैं? अदूल हैं, नेक हैं, और सहाबा के ख़िलाफ़ आप कोई कलाम नहीं कर सकते। सहाबा ने ऐसे किया वैसे किया, आप ऐसे सारे बातें नहीं बोल सकते। ये देखिए, उसी का ज़िक्र यहाँ है, सहाबा इकराम के ख़िलाफ़ कोई बात कहना वो हमारी शायान शान नहीं है, इसलिए कि सहाबा वो हैं जिन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मिलकर जंगें की, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ माल जान की कुर्बानी दी। तो सहाबा के ख़िलाफ़ हम कुछ भी नहीं बोल सकते। जैसे लोग राफिज़ा शिया बोलते हैं मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु के ख़िलाफ़, और बहुत सारे सहाबा के ख़िलाफ़ बोलते हैं, हम ऐसा नहीं बोल सकते। अल्लाह ताला ने सूरतुत तौबा आयत नंबर 100 जिसमें अल्लाह ने कहा, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم سورة तौबा आयत नंबर 100 जिसमें अल्लाह ताला ने वस्साबिकून अल अव्वलून, जो पहले पहले मुसलमान हुए, सबसे पहले कौन इस्लाम लाए मर्दों में? अबू बकर। हाँ, औरतों में? औरतों में उम्मुल मोमिनीन खतीजा रदी अल्लाहु अन्हा। बच्चों में हजरत अली रदी अल्लाहु अन। उसके बाद जो लोग सहाबा ईमान लाए, वस्साबिकून, अल्लाह ताला ने उनकी तारीफ़ की, मिनल मुहाजिरीन वल अंसार, अंसार की तारीफ़ अल्लाह ताला ने की। तो ऐसे सहाबा के ख़िलाफ़ हम लोग ज़बान नहीं खोल सकते हैं। ये राफिज़ी शिया जब ताज़िया की मजलिसें लगाते हैं मुहर्रम में, तो यही सहाबा के ख़िलाफ़ बदज़बानी करते हैं, कितना बड़ा गुनाह है। जबकि अल्लाह ताला ख़ुद फरमा रहे हैं सूरतुल फतह आयत नंबर 18 जिसमें अल्लाह ने कहा, لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا। अल्लाह, जब भी हम किसी सहाबी का नाम लेते हैं क्या बोलते हैं? رضي الله عن, अल्लाह ताला उनसे राज़ी हो गया, भले कुछ ख़ताएँ उनसे हुई हों लेकिन अल्लाह उनसे क्या है? राज़ी है। सहाबा इकराम, अस्सहाबतु कुल्लुहुम अदूल। तो ये सारी कुरानी आयात बताते हैं। और इसी तरह अबू हुरैरा रदी अल्लाहु ताला अन्हु की हदीत है, ला तसुब्बू अस्हाबी, ला तसुब्बू अस्हाबी, मेरे सहाबा को गाली मत दो। सारे मुहर्रम के महीने में लोग क्या करते हैं? यही करते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार कह रहे हैं कि मेरे सहाबा को गाली मत दो। फवल्लज़ी नफ्सी बियदे, कसम है उस अल्लाह की, उस ज़ात की जिसके हाथ में मेरी जान है, लौ अन्न अहदुकुम अनफक मिस्ल, अगर तुम में से कोई उहद पहाड़ के बराबर भी सोना खर्च करे, खैरात करे। उहद का पहाड़ कितना बड़ा है, मदीने में कहीं भी आप चले जाएं पहाड़ नजर आएगा, उतना बड़ा पहाड़। उतने बड़े पहाड़ के बराबर अगर आप सोना खर्च कर दें, तो सहाबा इकराम ने जो खर्च किया है या उसमें के आधा भी आप नहीं पा सकते हैं। तो ऐसे सहाबा को हम गाली कैसे दें? अलैयाज़ु बिल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह।
وَسَبَبُ تَفْضِيلُ نَفْقَتِهِمْ, اس لیے کہ صحابہ اکرام نے جو خرچ کیا اس وقت خرچ کیا جب اسلام کو خرچ کی ضرورت تھی, کوئی خرچ کرنے والا نہیں تھا, کوئی پیسہ خرچ کرنے والا نہیں تھا اور اسلام کی مدد کرنے والا کوئی نہیں تھا, تب صحابہ اکرام نے خرچ کیا اور تب جا کر اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ مقام و مرتبہ دیا ہے. تو اسی طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن کی بہت ساری آیتوں میں اس کی تعریف کی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا, النجوم امنۃ للسماء, ستارے آسمان کے لیے امن کا باعث ہیں. جب تک آسمان پہ ستارے ہیں آپ کو یقین ہوگا کہ بارش نہیں آئے گی, طوفان نہیں آئے گا. اگر آسمان سے ستارے ہٹ گئے, بادل نظر آنے لگا, تو آپ کیا ہو جاتے ہیں, آپ کے دل میں ڈر شروع ہو جاتا ہے. فَإِذَا ذَهَبَتِ النُّجُومُ, جب ستارے غائب ہو جاتے ہیں, اَتَى السَّمَاءُ, آسمان میں بجلیاں کڑکنے لگتی ہیں. وَأَنَا أَمَنَةٌ لِأَصْحَابِي, میں میرے صحابہ کے لیے امن ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں, فَإِذَا ذَهَبْتُ, جب میں دنیا سے چلا جاؤں, میرے صحابہ پر وہ چیز آئے گی جس کا وعدہ کیا گیا ہے. یقیناً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے چلے گئے تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی, عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی, اس کے بعد مدینہ میں قتل و غارت گری ہوئی, کئی لوگوں کا خون بہا دیا گیا مدینہ میں. کہتے ہیں, وَأَصْحَابِ أَمَنَةٌ لِأُمَّتِي, میرے صحابہ کیا ہیں, اس امت کے لیے امن ہیں. جب صحابہ دنیا سے ختم ہو جائیں تو اس امت کے لیے بھی فتنے شروع ہو جائیں گے. ویسے ہی ہوا, جب سارے صحابہ انتقال کر گئے تو بہت ساری جنگیں, آپسی اختلاف لوگوں میں ہوا. تو یہ لوگ, وَهَٰؤُلَاءِ الَّذِينَ يَطْعَنُونَ فِي الصَّحَابَةِ اَوْ يَنْتَقِصُونَ مِنْهُمْ يَلْزِمُهُمْ مَسَائِلْ, یہ لوگ جو صحابہ پر اعتراض کرتے ہیں, صحابہ میں نقص نکالتے ہیں, الطعن فی دین الاسلام اذا ہم نقلوا, یعنی ہم تک اسلام کیسا پہنچا تھا, اسے ہم تک اسلام کیسا آیا, صحابہ کے ذریعے سے. اگر آپ صحابہ ہی کو ٹارگٹ کریں تو مطلب کیا ہوا, اسلام گڑبڑ ہے, اسلام صحیح نہیں پہنچا ہے. جیسے آج کل لوگ وہی امام ان کو, مولوی صاحب نماز پڑھاتے لیکن پیٹ پیچھے جا کر کیا کرتے ہیں, مولوی صاحب کے تعلق سے کہتے ہیں, شیخ صاحب ایسے ویسے, ارے تو مریا تو تیرا جنازہ پڑھانے کا انوچ رہے, جنازہ پڑھا کیا, رحمت کی دعا کریں گے, ارے مردود گیا, اللہ اچھا ہوا اسے اٹھا لیا بولیں گے. ہاں, تو اگر یہ لوگ صحابہ پر, علماء پر, مشائخ پر, واعظین پر, خطباء پر اعتراض کرتے ہیں تو یہ امت کیسے فلاح پائے گی. یہ دیکھیں, وَهُمْ جَاءُوا بِالْقُرْآنِ, یہی صحابہ ہیں جو قرآن لائے. قرآن لائے کا مطلب قرآن ہم تک پہنچایا. قرآن تو جبریل لائے, علی قلب محمد, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے پر قرآن کا نزول ہوا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے کہتے گئے لکھو, تو صحابہ اکرام کیا کرتے گئے, لکھتے گئے. تو کہتے ہیں, والسنہ, حدیث ہم تک کس سے پہنچی, صحابہ سے پہنچی. والفقہ, فقہ, فقہ بولے تو کیا بیٹا, فقہ کے معنی نماز کیسا پڑھنا, وضو کیسا بنانا, غسل کیسا کرنا, یہ جو طریقہ کار ہوتا ہے, جو جس کے میں مسائل ہوتے ہیں, سمجھ ہوتی ہے, وہ فقہ ہے. تو کہا کہ یہ سارے صحابہ اکرام سے, والعلم والعقیدہ, یہ ساری باتیں صحابہ اکرام سے آئی ہیں. اگر صحابہ ہی کو آپ نشانہ بناتے ہیں تو گویا سارے دین کو آپ کیا کرتے ہیں, نشانہ بناتے ہیں. نمبر ایک, ان الاسلام ما هذب نفوس الناس ولا استفادوا منه الا الضلال, اگر صحابہ اکرام کو آپ غلط کہتے ہیں تو معلوم یہ ہوا کہ صحابہ اکرام کی تربیت اسلام کے مطابق نہیں ہوئی. دیکھا, 50 سال کے اندر صحابہ اکرام نے زمین کے بڑے ٹکڑے پر قبضہ کر لیا تھا. اچھا, تیسری بات, ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم,
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम पर जितनी मेहनत किया वो सब के सब रायगा चलेगी, बेकार चलेगी, ऐसा ही ना। अगर सहाबा इकराम को हम बुरा भला कहते हैं तो हम उनको बुरा भला नहीं कहते हैं, हम बराह रास्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कहते हैं कि आपने इन सहाबा की जो तरबियत की सब रायगा गई, बेकार गई, हवा के रुख पर बह गई, सहाबा के अंदर कोई ये नहीं हुआ, सुभान अल्लाह। अच्छा, इसके बाद और एक चीज़, सहाबा इकराम ने बहुत सारे मुल्क, बहुत सारे शहर फतह किए इस्लाम के लिए, इस्लाम के गलबे के लिए। अगर सहाबा इकराम को हम टारगेट करते हैं तो ये माना जाएगा कि सहाबा इकराम ने ये अल्लाह के लिए नहीं किया बल्कि दुनिया की ख्वाहिश के लिए किया। सुभान अल्लाह, कितना बड़ा इल्ज़ाम है उन सहाबा इकराम पर जिन्होंने अपनी सारी जिंदगियां, खून और जिस्म और जान अल्लाह के रास्ते में लुटा दिया। तो बहुत सारी बातें उन्होंने यहां नकल किया, मैं इसी पर बस करते हुए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मैं आपके सामने सुनाता हूं। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस है जिसके बारे में वो कहते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, अतदरूना मल मुफ्लिस, मुफ्लिस कौन है तुम ना मालूम? मुफ्लिस बोले तो कौन बेटा, मुफ्लिस क्या बड़ा मुफ्लिस के सर का दिखता ना, इन्हें बोलते हैं। तो सहाबा इकराम से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि क्या तुम जानते हो कि मुफ्लिस कौन है? तो वो जमाने में मुफ्लिस किसे बोलते थे? सहाबा इकराम ने जवाब दिया, अल मुफ्लिसु फीना मन ला दिरहम लहू वला मता, हम मुफ्लिस उसे कहते हैं जिसके पास ना दिरहम है ना कोई सामान है, पैसा नहीं। क्या बोलेंगे हमें आज अगर बोलना बहुत गया, बेगर, फकीर, मिस्कीन, जिसके पास क्या भी नहीं, ना पैसा है ना कोई चीज़ है, उसको क्या बोलते हैं? मुफ्लिस। नहीं सुने कि तुम्हें अब तक ये बात नहीं सुने? मुफ्लिस अरबी में बोलते हैं, वैसे हम लोग बोलते हैं मुफ्लिस नीडी, नीडी पर्सन। तो कहते हैं अल्लाह के नबी, सहाबा ने ये कहा तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, इन्नल मुफ्लिस मिन उम्मती, मुफ्लिस मेरी उम्मत में से वो है, मन याती यौमल क़ियामा बिसलातिन व सियामिन व ज़कात, जो क़ियामत के दिन ऐसे आएगा कि वो रोज़ेदार होगा, वो नमाज पढ़ा हुआ होगा, ज़कात दिया होगा, सारे नेक काम उसके पास हैं, सारे नेक काम उसके पास हैं, वो अल्लाह के पास आएगा। लेकिन साथ साथ क्या है, वयती वक़द शतमा हादा वक़द वक़द फहादा व अकला माल हादा व सफक, कहते हैं कि वो अल्लाह के पास आएगा, किसी को गाली दिया होगा, किसी पर बहतान लगाया होगा, और किसी का माल हराम में खाया होगा, किसी का खून बहाया होगा, तो अल्लाह क्या करेंगे, इसकी नमाज, इसका रोज़ा, इसका ज़कात सब उठाकर उन लोगों को दे देंगे जिनके माल इसने खाए हैं। फइन फनियत हसनातो, अब ये देने से पहले उसकी नेकियां खत्म हो गई तो दूसरों के गुनाह उठाकर इस पर डाल देंगे, इसने कोई गुनाह नहीं किया, लेकिन अल्लाह के पास शराबी भी बन गया, जानी भी बन गया, चोर बन गया, डाकू बन गया, जिन जिनको इसने गालियां दी थी वो सारे क्या होंगे, इस पर डाल देंगे। तो ये कौन है, आखिरत का मुफलिस। जो मुफलिस मैंने आपसे, सहाबा ने जो जवाब दिया था वो दुनिया का मुफलिस था, जिसके पास पैसे ना हो, मालो मता ना हो। अब कौन सा मुफलिस ज्यादा खतरनाक है, दुनिया का आखिरत का? आखिरत का नहीं। तो मुझे समझ में आता है दुनिया के जो लोग हैं बुरे लोग, इनको भी हम गाली देने से बचें, कहीं ऐसा ना हो कि हमारी नेकियां उनको चले जाएं, उनकी ये गालियां हमारे पल्ले पड़ जाएं। तो बेहतर है इनको अल्लाह के लिए छोड़ दें, अल्लाह ताला इनका हिसाब लेगा, ये गंदे और इस किस्म के जो लोग हैं इनका हिसाब कौन लेगा, अल्लाह ताला लेगा। अगर हम अगर कुछ कह दें तो हो सकता है हमारी नेकियां चली जाएं और उनके गुनाह हमारे गले पड़ जाए। समझ में आ गया बेटा, याद रखो जिंदगी भर
चाहे सामने वाला कितना खबीफ क्यों ना हो, कितना गंदा क्यों ना हो, उसका मामला किसके हवाले कर दो? अल्लाह सुबहान व तआला के हवाले कर दो। तो हदीस ये बताती है कि अन्नल अब्द यंबगी अलैहि अन युहाफिज अला हसनातिही मिन अज़्ज़िया, आप पर मुझ पर ज़रूरी है कि हम अपने नेकियों की हिफाजत करें। तुम्हें पैसे छुपा को रखते नहीं वैलेट में, है तुम्हारे पास वैलेट है जेब में, पर्स है, वही साच नेकियां छुपा को रखना, नेकियां ज़ाया हो जाएंगी, अकारत हो जाएंगी, नेकियां छुपा के रखो तो जुल्म, नेकियां कैसे खर्च हो जाती हैं, नेकियां कैसे खर्च हो जाती हैं, नेकियां कैसे बर्बाद हो जाती हैं, जुल्म से बर्बाद हो जाती हैं। समझ में आया? आइस का क्यूब है, उसे बाहर रख के अगर पानी डालें उस पर तो क्या होगा, गल जाएगा नहीं? बिल्कुल वैसी वो तुम्हारी नेकियां हैं, ये जुल्म है। पानी क्या है? जुल्म है। जुल्म क्या होता है? इम्मा बिशत, किसी को आपने मैंने गाली दी, ये जुल्म है, जिससे हमारी नेकियां क्या होती हैं, बैलेंस ख़त्म हो जाता है नेकियों का। हाँ, कॉल करो तो फ़ोन में बैलेंस कैसा ख़त्म हो जाता है, वैसे नेकियां क्या हो जाती हैं, ख़त्म हो जाती हैं। कैसे? किसी को गाली देने से, औल कज़्फ, या किसी पर बोहतान लगाना। बोहतान लगाना मतलब कुछ ऐसी बातें कहना जो उनमें नहीं, जो नहीं हैं, जो बातें उन्होंने नहीं की हैं। उन्होंने कहा मैंने देखा कि माशाल्लाह आप अच्छा पहनते हैं, अच्छा परवाह नहीं ना, अच्छा बड़ा बिजनेस, मैंने तुम मेरे बारे में आपको मालूम है, आप मेरे साथ रहे हैं, मेरा मेरे साथ रहकर देखे हैं, कुछ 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 चीज़ें हमें क्या करते बना लेते हैं असम्पशन, कुछ चीज़ें क्या करते हैं हम लोग सोच लेते हैं, एक आदमी को देख के हमें पूरा बना लेते ग्राफ। बुला के नहीं, जब तक आप न देखें किसी के बारे में ऐसी बातें आप न करें कि ऐसा ना हो कि अल्लाह ताला आपको पूछ न दे। अविल एतदा, या किसी पर जुल्म करना, चाहे बातों में हो चाहे किसी भी चीज़ में हो, ये सारी चीज़ें हैं जो आपके नेकियों को ख़त्म कर देती हैं। तो मालूम यह होता है कि सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन के बारे में आप क्या ना करें, गलत बात ना करें। हाँ ठीक है, एक एक बात हम करते हैं कि जो सलफ़ सालेहीन थे हमसे पहले, जो सलफ़ सालेहीन थे वो लोग कैसे करते थे, उनका क्या मुकाम मर्तबा होता था, देखिए। तो कहते हैं इब्न उमर रضي الله عنهما ने कहा ला तसुब्बु اصحاب محمد, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों सहाबा इकराम को गाली मत दो। फली मकाम अहदुहुम साअ खैरन मिन अमल अहदिकुम उमरा, अगर सहाबा इकराम का एक मिनट है जिंदगी का तुम्हारी सारी उम्र के नेक अमाल के बराबर है। समझ में आता? उसे सारी उम्र आप में अमल करें, लेकिन सहाबा इकराम ने सिर्फ एक लहवा, लहदा बोले तो वन सेकेंड जिंदगी के बराबर नहीं। वजा रजुल इला अब्दुल्लाह इब्न मुबारक, ये देखिए एक आदमी अब्दुल्लाह इब्न मुबारक अब्दुल्लाह इब्न मुबारक के पास आया, उनसे आकर पूछा अमुआवियतु अफ़ज़ल, अब्दुल्लाह इब्न मुबारक साहबी नहीं है, उनके पास आकर क्या पूछा अमुआवियतु अफ़ज़ल औ उमर इब्न अब्दुल अज़ीज़, आकर क्या पूछा उमर बिन अब्दुल अजीज अफजल हैं मुआविया अफजल हैं, ये किससे पूछ रहा है? अब्दुल्लाह इब्न मुबारक से पूछ रहा है, बड़े अल्लाह वाले अब्दुल्लाह इब्न मुबारक। तो अब्दुल्लाह इब्न मुबारक रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने कहा कि ये उस वक्त मुआविया रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो जंगें की उस वक्त उनके नाक में जो धूल लगी होगी वो धूल से ज्यादा अफजल नहीं है अब्दुल्ला उमर बिन अब्दुल अजीज। कहा कौन अफजल नहीं है? उमर बिन अब्दुल अजीज उनसे ज्यादा अफजल नहीं है।
देखिए इसी तरह सलफ़ की बहुत सारी बातें हैं। वक़ाल अल इमाम अहमद, इमाम अहमद रहमहुल्लाह ने कहा, ला यजूज़ु लि अहदिन इज़ा रअयता रजुलन, अगर कोई आदमी सहाबा के बारे में गलत बातें कहता है तो तुम समझ जाओ कि उसका इस्लाम सही नहीं है, उसका इस्लाम क्या है, गड़बड़ है। तो सहाबा इकराम के ताल्लुक से कोई बात हम नहीं कह सकते हैं। इसीलिए قال الامام محمد بن صبيح بن سماك رحمه الله لمن انتقص الصحابه علمت ان اليهود لا يسبون اصحاب موسى। देखो सहाबा इकराम रिदवान अल्लाह अलैहिम अजमाइन को हम कोई ये नहीं कहेंगे, उसकी मिसाल उन्होंने ऐसा दिया कि मूसा अलैहिस्सलाम के जो फॉलोअर्स हैं उनको यहूद गाली नहीं देते हैं। यहूद मूसा अलैहिस्सलाम को मानने वाले हैं, लेकिन किसी यहूदी के बारे में हमने नहीं सुना कि वो मूसा अलैहिस्सलाम के फॉलोअर और सहाबा को किसी यहूदी ने गाली दिया हो। वअन्न नसारा ला यसुब्बून अस्हाब ईसा, जो क्रिश्चियन हैं उन लोगों को गाली नहीं देते हैं जो ईसा अलैहिस्सलाम के साथ हवारी रहे हैं। तो उन्होंने कहा, फमा बालुका या जाहिल, अरे जाहिल तुझे क्या हो गया है कि तू सहाबा को गालियां देता है। तो सहाबा को गालियां देना, सहाबा इकराम को बुरा भला कहना, ये सलफ का मनहज नहीं है। यही बात वो उन्होंने समझाने की कोशिश की है। उसके बाद समझ में आ गया बेटा आपको? अच्छा, उसके बाद एक और चीज हमारे साथ है, इस्मत। इस्मत बोले तो क्या, इस्मत बोले तो क्या, समझ जाना बेटा। आप लोग अल्लाह सारे पटालम दाशा मकान सबसे चुन को अल्लाह तुम नला को बिठाया, तो तुम्हारे अंदर तो कम से कम समझ ये होना चाहिए कि इस्मत किसे कहते हैं। इस्मत के माने हैं कि इनसे क्या गुना भी नहीं हुआ, बड़ा बड़ा गुना, बड़े बड़े गुना इनसे नहीं होता। तो ये गारंटी अल्लाह ने किसके लिए दी है, सहाबा के लिए, सहाबा नहीं, अंबिया के लिए गारंटी है कि अंबिया से बड़े बड़े खताएं, बड़े बड़े गुनाह नहीं होते। छोटे मोटे शायद हो सकते हों, लेकिन बड़े बड़े गुनाह नहीं होते। इस्मत उसे क्या बोलते हैं, इस्मत। आप किसी आदमी को गारंटी नहीं दे सकते हैं, लेकिन शिया राफिदा वो लोग क्या करते हैं, हमारे जो 12 इमाम हैं वो सब के सब मासूम हैं। क्या बोलते हैं, उनके 12 इमाम सब भी क्या हैं, मासूम। मासूम इस्मत सेम थिंग, बा इनो बड़े मासूम बा इनो, क्या भी करते नहीं, बोलते नहीं बड़ा इनो बड़े मासूम आ गए सब। अब समझ में आ गया बेटा? तो लैसा मिन मनहज सलफ इअताउल इस्मा لأحد غير رسول الله صلى الله عليه وسلم। इस्मत यानी गुनाहों, गुनाह के न करने की गारंटी आप किसके लिए दे सकते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दे सकते हैं, किसी और के लिए गारंटी नहीं दे सकते। ठीक है, अल अंबिया हुम सफवतुल बशर, अंबिया ये इंसानों में सबसे बेस्ट क्वालिटी के लोग हैं। तो वल अंबिया वज़ीफ़तुहुम अत्तबलीग अनिल्लाह तआला मा कौनिहिम बशरन, तो अंबिया इंसान है, अंबिया का काम क्या है, अल्लाह ताला ने जो दीन दिया है वो दीन लोगों तक पहुंचाए। अंबिया क्या करते हैं, अल्लाह का दीन लोगों तक पहुंचाते हैं। तो उनकी जो गारंटी है गुनाहों से बचने की किसमें है, अल-इस्मतु फी तबलीगिद्दीन, ये जो अंबिया हैं दीन लोगों तक पहुंचाने के बारे में उनको इस्मत है, यानी उसमें क्या भी कमी बेशी नहीं करेंगे, जैसे अल्लाह का दीन है एज इट इज़ क्या करेंगे, वो लोगों तक पहुंचा देंगे। अब ये जो मौलूद बनाते हैं वो बनाने वाले क्या बोलते हैं, अल्लाह के नबी ने नहीं किया, अल्लाह के नबी ने सारा दीन पहुंचा दिया, तो इन्होंने उसमें इसको ज़्यादा किया, एक्स्ट्रा किया,
तो मतलब हुआ कि अल्लाह के नबी ने इसे नहीं पहुंचाया जो हम आज नया कर रहे हैं, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक तरह का उन्होंने खियानत का इल्ज़ाम लगाया, अलियाज़ु बिल्लाह। ठीक है, अल इस्मा फी तबलीगिद्दीन, अंबिया की इस्मत पहले किस में है? दीन पहुंचाने में, एज इट इज। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में कहा कि अगर दीन पहुंचाने में कुछ ये करेंगे तो हम उनकी बिलवत, हम क्या करेंगे, लकतान, हम उनका शहरक को काट लेंगे, यानी हम उनकी पकड़ लेंगे, जैसे अल्लाह ताला ने कहा। दूसरी चीज अल्लाह ताला ने, पहली चीज के बारे में अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में कहा, या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िल इलैका मिन रब्बिक व इन लम तफअल फमा बल्लगत रिसालतह वल्लाहु यासिमुका मिनन नास। ऐ रसूल, तुम्हारे रब की दीन की तबलीग कीजिए, अगर आप तबलीग नहीं करेंगे तो आपने दीन को नहीं पहुंचाया, अल्लाह आपकी हिफाजत करेगा। तो मालूम क्या होता है, जैसे दीन हम पढ़ते हैं वैसे दीन किस तक पहुंचाना है लोगों तक, नहीं सामने वाला क्या फील होता, क्या समझता, ऐसे सब बोलने हमको चांस नहीं। अच्छा, दूसरी चीज देखिए, पहली चीज के बारे में क्या, लअखदना मिनहु बिलयमीन ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من احد عنه حاجزين سورة الحاقة آیت نمبر 44-47। तो हम क्या करेंगे, रसूल कोई कमी बेशी करेंगे तो हम उनकी शहरक को काट लेंगे। तो अल्लाह का दीन जैसे आता है, नबी पूरे का पूरा किसे पहुंचा देता है? हाँ ठीक है, कुरान में ऐसी बहुत सारी आयतें हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चंद बड़े बड़े सरदारों मालदारों के साथ बैठे हैं, इतने में एक अंधे नाबीना सहाबी आते हैं, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में हल्का सा ख्याल आता है कि इनको अभी आना था, कुछ देर बाद आते ताकि मैं इनसे फारिग हो जाता। अल्लाह ने फौरत आयत नाजिल कर दी, अबसा व तवल्ला अंजाहुल अमा। अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ छुपाना था तो अल्लाह के रसूल ये आयतों को क्या करते थे, छुपा देते थे, बोला कि इसमें वाकई अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस मामूली खता की यह होती है, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन आयतों को छुपा देते। ठीक है, दूसरी चीज जिसके बारे में कहते हैं कि अंबिया मामूली जो गलतियां हैं वो गलतियां अंबिया से नहीं होती हैं, तो कहते हैं इसमें बहुत सारी बातें उन्होंने बताया, बिन नस्बति लिल अंबिया का उनासिन यस्दुरु मिनहुमुल खता। अंबिया से मिस्टेक हो सकता है लेकिन बड़े बड़े गुनाह नहीं हो सकते। मालूम आपको, मिस्टेक अलग चीज है, मेजर सिंस अलग चीज है। ये देखिए, अदमुल खता बिसुदूरिल कबाइर, अंबिया से बड़े गलतियां नहीं हो सकते, इसलिए कि अंबिया सारे के सारे मासूम हैं। ठीक है, उसके बाद उन्होंने यहां जिक्र किया है, वहादा नबीयुना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युआतिबुहु रब्बुहु फी उमूरिन ज़िक्रत फिल कुरान। कुरान की बहुत सारी आयतों में जो मामूली गलतियां हो गई थी, खताएं हो गई थी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, उसका जिक्र अल्लाह ताला ने किया। जैसे अल्लाह ने कहा सूरतुत तहरीम आयत नंबर 1, या अय्युहन नबी लिमा तुहर्रिमु मा अहल्लल्लाहु तबतगी मरदात अज़वाजिक वल्लाहु गफूरुर रहीम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहद बड़ा पसंद था, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी बीवी के घर गए, वहां शहद आया हुआ था, उनके गांव से शहद पी लिया अल्लाह के नबी ने, तो बाद में और एक बीवी मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और हफ्सा, इन दोनों ने कहा कि चलो हम कहते हैं अल्लाह के नबी आपके मुंह से बदबू आ रही है, बदबू नहीं वो असाफिर, जो जो बदबू अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह से कभी बदबू नहीं आती थी, इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा मिसवाक करते थे, वो शहद की वो मक्खियाँ जिससे रस चूसती हैं उसका। तो जब उन लोगों ने कहा
तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कह लिया कि मैं शहद को अपने ऊपर हराम करता हूँ। तो अल्लाह ने फौरन कहा लिमा तुहर्रिमु मा अहल्लल्लाहु लक, अल्लाह ने तो इसको हलाल किया है, आप हराम कैसे कर सकते हैं। तो ये छोटी सी गलती थी जिसको अल्लाह ताला ने फौरन क्या कर दिया, बता दिया। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बात से वापस हो गए। इसी तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो बात, बद्र की जंग जब ख़त्म हुई, बहुत सारे वार प्रिजनर्स कैद हुए, तो अब इनके साथ क्या किया जाए। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का इरादा अलग था कि जितने बद्र की जंग में कैद होकर आए हैं, 70 कैदी जो आए हैं, उनको कत्ल कर दिया जाए। किसका इरादा था, वो किसकी राय थी, उमर की रज़ी अल्लाह अन्हु। लेकिन अबू बकर और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नीयत ये इरादा ये था कि उन लोगों से फिदिया दिया जाए, उन लोगों से जो भी कॉम्पनसेशन लिया जाए, और क्या कर दिया जाए, उनसे कोई काम ले लिया जाए, उनको या उनको माफ़ कर दिया जाए, छोड़ दिया जाए। तो इनकी राय अलग थी। तो उनमें से जो पढ़े लिखे थे उनसे कहा कि 10-10 बच्चों को पढ़ाए, मुसलमानों के बच्चों को पढ़ाए। तो दोनों की राय अलग थी, लेकिन अल्लाह की राय क्या थी, उनको कत्ल कर दिया जाए। कुरान मजीद की आयत नादिल हुई, देखिए, قال ابن عباس رضي الله عنه فلما اسروا الاسارى, जब बद्र के कैदी कैद होकर आए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर और उमर से कहा कि मा ترون في هؤلاء الاسارى, इन कैदियों के बारे में हम क्या करें। एक राय अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर और उमर से पूछा। فقال ابو بكر, अबू बकर رضي الله عنه ने कहा या नबी अल्लाह हुम बनुल अम्मी वल अशीरा, कहा कि अल्लाह के नबी, ये जो मक्के से जो कैद होकर आए हैं, ये आपके फैमिली के लोग हैं, आपके फैमिली के लोग हैं, आपके कज़िन हैं। अरा अन तअखुज़ मिनहुम फिदिया, आप ऐसा करें उनसे कॉम्पोजिशन ले लें, फिदिया ले लें। फतकून लना कुव्वह अलल कुफ्फार, हमें एक पावर आ जाएगा, हमें इकोनॉमिकल हम मजबूत हो जाएंगे काफिरों के खिलाफ, और हो सकता है कि फ्यूचर में अल्लाह इनको हिदायत दे दे, ये लोग मुसलमान हो जाएं। ये किसकी राय थी, अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु की। فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ترى يا ابن الخطاب, इनकी राय अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनी। फिर उमर से पूछा रज़ी अल्लाह अन्हु, ए खत्ताब के बेटे, तुम्हारी क्या राय है। खत्ताब के बेटे कौन, उमर, उनसे पूछा। उन्होंने कहा कुल तुला, उमर ने क्या कहा, मैं कहता हूं नो, अबू बकर की राय से मैं सहमत नहीं हूं। वल्लाही या रसूल अल्लाह मा अरल्लज़ी रा अबू बकर, मेरी वो राय नहीं है जो अबू बकर की राय है। वलाकिन्नी अरा अन तमक्कन्ना फनज़रिब आनाकहुम, अल्लाह ताला ने हमको अब ताकत दे दी है तो हम उनको कत्ल कर दें, उनका मामला ख़त्म कर दें। फतमक्कन अली मिन अकील फयज़रिब उनका, कत्ल कैसा करेंगे, अली रज़ी अल्लाह ताला अकील को कत्ल करेंगे, यानी उनके कज़िन को कत्ल करेंगे, कोई बाहर वाले को नहीं करेगा, अपने कज़िन को कत्ल करेंगे। व तमक्कन्नी मिन फुलान, मेरा जो रिलेटिव है मुझे आप मेरे हवाले कर दीजिए, मैं उसकी गर्दन मार दूंगा। फ़इन्नहा उलाई अइम्मतुल कुफ्र वसनादीदुहा, इसलिए कि ये कुरैश के बड़े बड़े कौन हैं, सरदार हैं, जिन्होंने हमें नुकसान पहुंचाया। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की राय को पसंद किए, तो ठीक है मैं घर चला गया। और किसकी राय कबूल हो गई, अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु। दूसरे दिन जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आए, तो कहते हैं फलम्मा काना मिनल गद जितु फइदा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अबू बकर काइदैन वहुमा यबकियान,
अबू बकर और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ कर रो रहे हैं, दूसरे दिन जब आए एक बैठ कर दोनों क्या कर रहे हैं, रो रहे हैं। قلت يا رسول الله اخبرني من اي شيء تبكي انت وصاحبك, मैंने कहा अल्लाह के नबी मुझे बताइए आप दोनों क्यों रो रहे हैं, क्यों रो रहे हैं, अगर मुझे रोना आया तो मैं भी रोऊंगा आपके साथ। तो वइल्लम अजिद बुका, अगर मैं रो नहीं सका तो आपके दोनों रोने की वजह से मैं रोने की शक्ल तो बना लूं, मैं भी तो रो लूं। فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, अबकी लिल्लज़ी अरद अलैया اصحابك من اخذهم الفداء, तो कहा कि मैं इसलिए रोता हूं कि हमारा उनसे जो फिदिया लेने की जो बात थी वो राय गलत थी, उस गलत राय की वजह से अल्लाह का आज़ाब इतना करीब आ चुका था जितना वो दरख्त है, सामने कोई दरख्त था, बोला इस दरख्त से ज्यादा करीब अल्लाह का आज़ाब आ चुका था। मा तो अल्लाह ताला की आयत नाजिल हुई सूरतुल अनफाल आयत नंबर 66-67, मा काना लिनबीन अन यकून लहू, वो जो पूरी आयत है वो पूरी आयत नाजिल हुई, तो आपने समझ लिया कि ये अंबिया से भी क्या हो जाती हैं, बड़े गलतियां नहीं होती, इस तरह की छोटी छोटी खताएं हो जाती हैं। इसी तरह वो मिसाल भी मैंने दी, अबसा व तवल्ला अंजा अंजा अहुल आमा, तो उसके बाद एक और चीज़ जिसमें कहते हैं एक और इंशाल्लाह इसमें इंशाल्लाह एक शुबा भी है, कल इसे हम लोग कंप्लीट करेंगे इंशाल्लाह, तो इसे आप याद रखें। आज कितनी बातें पढ़े हम, क्या पढ़े आज, क्या क्या बातें पढ़े, इस्मत, मालूम हो गया इस्मत किसे कहते हैं। और उससे पहले एक अच्छी बात एक पढ़े, सहाबा इकराम को गाली देना, ये किसकी आदत है, राफिज़ों की आदत है, शिया की आदत है, यह अहले सुन्नत वल जमाअ सलफ़ की आदत नहीं है। इंशाअल्लाह कल के दर्स में हम उसे और मज़ीद इस्मतुल अंबिया इसके बारे में कल और हम कुछ बातें सुनेंगे। अल्लाह ताला मुझे और आपके इल्म में बरकत दे, इस इल्म पर अमल करने की मुझे और आपको तौफीक दे, इसलिए कि इल्म अमल को आवाज़ देता है, अगर उस आवाज़ पर लब्बैक आती है तो उस इल्म में बरकत होती है, नहीं तो वो इल्म क्या हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। अल्लाह ताला मेरी और आपकी हिफाजत फरमाए, आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।